Hello, my dear students. Welcome in the first segment of the chapter, The American War of Independence. The main highlights of the segment are background of American War of Independence and its different causes. The world as we know today would not have been the same without the notable revolutions in the late 18th century in America and France. As American War of Independence, 1775 to 1783, laid down the principles of democracy, and the French Revolution, 1789 to 1795, promoted ideas of liberty, equality and fraternity. आज के विश्व का स्वरूप और व्यवस्था बनाने में सबसे महत्वपूर्ण योगदान अमेरिकी और फ्रांसीसी क्रांतियों का है। अमेरिकी क्रांति ने विश्व में प्रजातांत्रिक व्यवस्था की नींव डाली, वहीं दूसरी ओर फ्रांसीसी क्रांति ने विश्व को स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का पाठ पढ़ाया। Let's peep into history to understand the background of a landmark event in the history of modern world, American War of Independence. American War of Independence is also known as the American Revolution. Did you know what is American Revolution? Let's find out. American War of Independence was fought between Imperial Great Britain and its 13 colonies in North America. अमेरिकन स्वतंत्रता संग्राम साम्राज्यवादी ब्रिटेन और उसके 13 उत्तरी अमेरिकी उपनिवेशों के बीच हुआ। Did you know what was the result of American Revolution? It resulted in the birth of a new nation, the United States of America, under the leadership of George Washington. अमेरिकी क्रांति के परिणाम स्वरूप आज के संयुक्त राज्य अमेरिका का जन्म हुआ। As we all know that the Christopher Columbus had discovered the New World, and after that many European countries had established their colonies in North America, Britain, due to its imperial policies, had established 13 colonies along the east coast of North America. जैसा कि हम जानते हैं, क्रिस्टोफर कोलंबस ने नई दुनिया की खोज की। तत्पश्चात कई यूरोपीय देशों ने अपने उपनिवेश नई दुनिया में स्थापित किए। ब्रिटेन भी अपनी विस्तारवादी नीति के अनुसार उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर 13 उपनिवेशों की स्थापना किया। Let's know about 13 colonies. The 13 colonies were Hampshire, Massachusetts, Rhode Island, Connecticut, New York, New Jersey, Pennsylvania, Delaware, Maryland, Virginia, North Carolina, South Carolina and Georgia. Did you know why these colonies were important to Britain? Let's discuss. Britain used to get fish and timber from Massachusetts and Rhode Island, alcohol from New York, New Jersey, Maryland, food grains, tobacco, sugar, and cotton from North Carolina, South Carolina, Georgia, and Virginia. उत्तरी अमेरिका के ये 13 उपनिवेश ब्रिटेन के लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण थे, क्योंकि इन उपनिवेशों से विभिन्न प्रकार के अनाज और फैक्ट्रियों के लिए कच्चा माल प्राप्त होता था। These 13 colonies united and fought for independence from their parent country, Britain. इन 13 उपनिवेशों ने ब्रिटेन के विरुद्ध अपनी स्वतंत्रता के लिए युद्ध किया, जिसे अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहा जाता है। कॉजेज ऑफ द अमेरिकन रिवोल्यूशन। इकोनॉमिक रीजंस। कॉलोनीज यूज्ड टू मैनेज देयर लोकल एडमिनिस्ट्रेशन बाय देयर ओन, बट ब्रिटिश केप्ट अ टाइट कंट्रोल ओवर द इकोनॉमिक अफेयर्स ऑफ द कॉलोनीज। इन इकोनॉमिक मैटर दे वर सब्जेक्ट टू द ब्रिटिश मर्केंटाइल पॉलिसी। वॉट इज मर्केंटिलिज्म? Mercantilism was a popular economic philosophy in 17th and 18th centuries. In this system, the British colonies were money makers for the mother country, and this pushed colonies to buy only British goods instead of goods from other European countries. वाणिज्यवाद 17 से 18वीं शताब्दी में यूरोप में प्रचलित एक आर्थिक सिद्धांत तथा व्यवहार का नाम है। इस व्यवस्था के अंतर्गत ब्रिटिश उपनिवेश ब्रिटेन की आर्थिक शक्ति को बढ़ाने में सहायता करते थे। इसके अनुसार उपनिवेश कच्चा माल केवल ब्रिटेन को ही बेच सकते थे और तैयार माल ब्रिटेन से ही खरीदने के लिए बाध्य थे। किसी दूसरे देश के साथ व्यापार वर्जित था। बट द मिड ऑफ 18th सेंचुरी द कॉलोनीज बिकम वेरी प्रॉस्पेरस। द ब्रिटिश गवर्नमेंट इम्पोज्ड हेवी टैक्सेस ऑन कॉलोनीज एंड put many restrictions on their trade and commerce. As we know that to satisfy the hunger of expansion, Britain was engaged in several wars. One such war was with France, known as Seven Years' War, 1756 to 63. Due to this war, British Empire was under heavy loss
and debt. Britain wanted colonies to partly bear the expenses of the war. Colonies opposed it. 18वीं शताब्दी के मध्य में 13 ब्रिटिश कॉलोनियां बहुत ही समृद्ध हो गई थीं। ब्रिटेन ने शासन व्यवस्था तो कॉलोनीज के हाथ में दिया था, परंतु अर्थव्यवस्था को पूर्ण रूप से अपने कंट्रोल में रखा था। कॉलोनियों पर तरह तरह के प्रतिबंध और कर लगाए गए। ब्रिटेन को अपनी साम्राज्यवादी नीति के कारण कई युद्धों में भाग लेना पड़ा, जिसमें से एक बहुत महत्वपूर्ण फ्रांस के साथ सप्तवर्षीय युद्ध है। इस युद्ध में ब्रिटेन को बहुत आर्थिक क्षति हुई। ब्रिटेन अब चाहता था कि उसके युद्ध का भार कॉलोनीज वहन करें। पॉलिटिकल रीजंस, एज वी नो दैट द लोकल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द कॉलोनीज वर टेकन केयर बाय द इलेक्टेड असेंबली, बट देयर गवर्नर वाज अपॉइंटेड बाय द ब्रिटिश गवर्नमेंट। ही वाज वेरी पावरफुल एंड नॉट आंसरेबल टू द असेंबली। द ब्रिटिश गवर्नमेंट इम्पोज्ड इकोनॉमिक रिस्ट्रिक्शंस एंड एक्सट्रैक्टेड टैक्सेस फ्रॉम द कॉलोनीज। व्हाट डू यू थिंक दैट द 13 कॉलोनीज एक्सेप्टेड इट? No, not at all. They opposed and argued that the British government had no right to tax the colonies since they had no representation in the British Parliament. They gave a call for no taxation without representation. This demand for representation soon transformed into a demand for complete independence from the British rule. जैसा कि हम जानते हैं, कॉलोनीज का लोकल एडमिनिस्ट्रेशन तो उनके हाथ में था, लेकिन उनको कंट्रोल करने के लिए ब्रिटिश गवर्नर रहता था, जिसको बहुत ही अधिक शक्ति प्राप्त थी। और गवर्नर ब्रिटिश हित को महत्व देता था, वो असेंबलीज के प्रति जवाबदेह नहीं था। वाणिज्यवाद में ब्रिटेन ने बहुत सारे प्रतिबंध कॉलोनीज के व्यापार पर लगा दिया और तरह तरह के कर वसूलने लगी। कॉलोनियों ने इसका विरोध किया और नो टैक्सेशन विदाउट रिप्रेजेंटेशन का नारा दिया। कुछ ही समय में यह मांग ब्रिटिश शासन से पूरी तरह स्वतंत्रता की मांग में बदल गई। कल्चरल रीजंस, द कॉलोनिस्ट वर डिफरेंट फ्रॉम द ब्रिटिश कल्चरली। दे हैड अ लिबरल एंड डेमोक्रेटिक ट्रेडिशन। दे डेवलप एन अमेरिकन आइडेंटिटी बेस्ड ऑन द फ्रीडम एंड इंडिविजुअलिज्म। कॉलोनियों की सभ्यता संस्कृति अंग्रेजों से अलग थी। उनकी सोच उदारता और प्रजातांत्रिक व्यवस्था को बढ़ावा देती थी। उन्होंने अपनी पहचान स्वतंत्रता और व्यक्तिवादी विचारों के आधार पर स्थापित किया था। इन्फ्लुएंस ऑफ पॉलिटिकल थिंकर्स, द राइटिंग्स ऑफ द फिलोसोफर्स सच एज द वोल्टेयर, रूसो, मिल्टन, लॉक ग्रेटली इंस्पायर्ड द कॉलोनीज। देयर आइडियाज एनकरेज्ड द कॉलोनीज टू फाइट फॉर लिबर्टी एंड इंडिपेंडेंस। अमेरिकन क्रांति पर वोल्टेयर, रूसो, मिल्टन और लॉक के दार्शनिक विचारों का बहुत गहरा प्रभाव पड़ा। उनके विचारों ने स्वतंत्रता और स्वाधीनता के विचारों को बढ़ावा दिया। डिड यू नो व्हाट ट्रिगर्ड द अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस? लेट्स डिस्कस द इमीडिएट कॉज। बोस्टन टी पार्टी। द इवेंट दैट फाइनली स्पार्क्ड ऑफ द अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस वॉज बोस्टन टी पार्टी इन 1773। On 16 December 1773, a group of colonists disguised as the Native Americans destroyed an entire shipment of the tea sent by English East India Company. They boarded the British ships and threw the chest of the tea into the Boston Harbor. This act was in protest against the new taxes, including a tax on the tea imposed on the colonies. The British government responded harshly. The tensions of the Boston Tea Party eventually turned into American War of Independence. वह घटना जिससे वास्तविक रूप से अमेरिकन स्वतंत्रता संग्राम को शुरू कर दिया गया, उसे इतिहास में बोस्टन टी पार्टी के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजों ने अपना वित्तीय घाटा कम करने के उद्देश्य से जिस चाय नीति की शुरुआत किया, उसका उपनिवेश के लोगों ने जमकर विरोध किया। 16 दिसंबर 1773 को सैमुअल एडम्स के नेतृत्व में बोस्टन बंदरगाह पर ईस्ट इंडिया कंपनी के जहाजों में भरी हुई चाय की पेटियों को समुद्र में फेंक दिया गया। ब्रिटिश सरकार ने उपनिवेशों को सजा देने के लिए कठोर कानून बनाए। दैट्स ऑल फॉर टुडेज सेगमेंट। इन द नेक्स्ट सेगमेंट वी वुड अंडरस्टैंड अबाउट द बिगनिंग ऑफ अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, बर्थ ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड इम्पैक्ट ऑफ अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। Thank you all for watching this video till last. Yes.